हेलो किड्स, वेलकम टू माय चैनल बेबी किड्स ज्ञान। बच्चों, जलीय जंतु, वाटर एनिमल्स। आज के वीडियो में सिखाऊंगी SEAHORSE, सी हॉर्स, समुद्री घोड़ा। बच्चों, इसे कहते हैं समुद्री घोड़ा। CRAB, क्रेब बच्चों, जिसे कहते हैं केकड़ा। इसे कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों केकड़ा। STARFISH, स्टारफिश। बच्चों, मछली की एक प्रजाति होती है जिसे हम कहते हैं स्टारफिश। SHARK, शार्क। यह भी एक मछली की प्रजाति होती है मेरे प्यारे बच्चों, जिसे कहते हैं शार्क। OYSTER, ओयस्टर मीन्स सीप। इससे सीप बनता है, तालाबों में पाया जाता है। TURTLE, टर्टिल। टर्टिल मीन्स होता है कछुआ मेरे प्यारे बच्चों, कछुआ। DOLPHIN, डॉल्फिन। डॉल्फिन भी एक प्रकार की मछली होती है या मछली की प्रजाति होती है जिसका नाम है डॉल्फिन। FROG, फ्रॉग। फ्रॉग मीन्स होता है मेढक मेरे प्यारे बच्चों, मेढक। मेढक कैसे बोलता है? टर टर। SNAIL, स्नेल। स्नेल मीन्स होता है घोंघा मेरे प्यारे बच्चों, घोंघा। OCTOPUS, ऑक्टोपस। इसे ऑक्टोपस ही कहते हैं बच्चों, ऑक्टोपस। CROCODILE, क्रोकोडाइल। बच्चों, क्रोकोडाइल मीन्स होता है मगरमच्छ। वेल, WHALE, वेल। यह भी एक मछली की प्रजाति होती है बच्चों, जिसे वेल कहते हैं। बच्चों, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरा चैनल बेबी किड्स ज्ञान लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे वीडियो पाने के लिए धन्यवाद।